इसमें गैप की थोड़ा इंक्रीज हो जाए, वो चीज करनी है। बिल्कुल लेग्स अपनी ढीली ढीली रखनी है। ढीला रखो बिल्कुल। एक दे दो और एक गैप वाला दे दो। देखो अभी कैसा लग रहा है, कुछ रिलैक्स हुआ थोड़ा? अभी थोड़ा लाइट हुई है आपकी लेग, थोड़ा थोड़ा हल्की हुई है। हल्की तो ठीक, बस।